जुमा जामुन और ये जुमा जामुन। ऐसा मत कर, गिर जाएगा। नहीं, मैं भी दे दूँ। मम्मी, मम्मी देखो ना ऐसा, मैं झींगा टूट के चली गई। जल्दी आओ मम्मा, ये देखो। क्या प्रॉब्लम है तुम दोनों की? चलो वो सब हटाओ, जेंगा हटाओ सारे। ना झगड़ते रहते हो। अब ये क्या है? ये मैं आटा दे रही हूँ आप दोनों को। दोनों मस्त मुझे ऐसे उसका राउंड राउंड करके देना, ओके? और हम इससे क्या बनाएंगे? गुलाब जामुन। गुलाब जामुन, ओके? सो अच्छे से राउंड राउंड करके दो मम्मा को। मैं जा रही हूँ, तब तक दूसरा कर रही हूँ, ठीक है? ओके। हमसे तो नहीं हो रहा है ऐसा। हम बनाते हैं इस लेटर बॉल। चलो थोड़ा थोड़ा डालेंगे इसमें। आए इतना नहीं डालना है बाबू, बाबू इतना नहीं डालना। इतना डालना है। गुलाब जामुन है, गुलाब जामुन मीठा जामुन है, मीठा। कैसू आपको गुलाब जामुन पसंद है ना? हाँ। इतना दबा दबा के दो ही इसको तो। गुलाब जामुन खा के बोर हो गए हो ना, तो देखो स्क्वायर गुलाब जामुन खा के देखना, बहुत अच्छा लगेगा। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बहुत ही अच्छा लगेगा ये गुलाब जामुन। मम्मी जुमान जामुन बन, ये मम्मी गुलाब जामुन बन गए आपके लिए। मैं आई। जल्दी आओ मम्मा, आपके लिए बहुत ही अच्छा सरप्राइज है। ओके, आ रही हूँ मैं। अरे ये क्या किया दोनों ने? हमने स्क्वायर गुलाब जामुन बनाए हैं। अरे ऐसे कैसे? आप लोगों ने तो सारा आटा मोल्ड में डाल दिया। ओके बच्चों, तो आज हम स्क्वायर गुलाब जामुन बना रहे हैं। थैंक यू मम्मा। गाइस आप भी कमेंट में लिख के बताना गुलाब जामुन कैसा बना है। हाँ आप हमारे गुलाब जामुन को लाइक करना, शेयर करना और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना। आ गए आपके गुलाब जामुन। हाँ, मम्मा ये कैसे गुलाब जामुन है? हमने तो स्क्वायर गुलाब जामुन बनाए थे। ये सर्कल गुलाब जामुन कैसे बन गए आड़े टेढ़े मेढ़े? बेटा ये आड़े टेढ़े मेढ़े नहीं है, ये आप ही के मोल्ड से बने हुए गुलाब जामुन है। आप कितना भी स्क्वायर बना लो, गुलाब जामुन तो राउंड ही होते हैं। हाँ देखा, मुझे तो पता था, पर मैंने सोचा आप ट्राई कर लो, फिर पता चले कैसे बनते हैं। चलो आपके गुलाब जामुन डाल दो इसके अंदर। वाव, ये इससे क्या होता है? ये है ना, ये फ्राइड गुलाब जामुन जो आपने बनाया ना मोल्ड में से, वो ये हम शुगर सिरप में डालते हैं, फिर उससे हमको और मीठे मीठे हो जाते हैं गुलाब जामुन। मुझे गरम लग गया है। ओह
ये बस बस डोंट टच डोंट टच। स्क्वायर गुलाब जामुन, थोड़े से राउंड गुलाब जामुन, पर है तो नहीं अम्मी। आप भी कैसी सिबलिंग्स में ये गुलाब जामुन बना के बताना हमको कैसे है, और कमेंट में लिख के बताना। उसके लिए बाय।